15 अगस्त के दिन दादी बंदूक का पेड़ लगाती है और उसमें ढेर सारा पानी डालती है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है। दादी पेड़ से बंदूक तोड़ती है और बॉर्डर पर जाकर आर्मी वालों को देती है और देश की सेवा करती है। दादी एक दिन बंदूक देकर घर आ रही थी, तभी उन्हें कुछ आवाजें सुनाई दी। वह झाड़ियों में देखती हैं तो कुछ बदमाश बंदर आर्मी कैंप उड़ाने की प्लानिंग बना रहे थे। दादी उनका पीछा करती हैं। बदमाश बंदर आर्मी कैंप में एक्सप्लोजन वाली बैग रखकर भाग जाते हैं, तो दादी जान की परवाह किए बिना बैग को उठाती हैं, आर्मी कैंप से दूर चली जाती हैं और एक खाई में खुद कर शहीद हो जाती हैं। और आप शहीद दादी के लिए एक लाइक तक नहीं कर सकते।